हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। मेरा नाम ओम बहादुर, आप देख रहे हो इलेक्ट्रिकल वर्क। दोस्तों ये है अपना डोल स्टार्टर है शक्ति का BCS डोल स्टार्टर। इसमें नॉइस प्रॉब्लम हो रही है। आज हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए नॉइस आ रहा है। हम आपको बताएंगे कि ये नॉइस कैसे ख़त्म करना है। ये देखिए नॉइस आ रहा है दोस्तों, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। वर्किंग तो ओके कर रहा है बट नॉइस ज़्यादा है इसमें। तो हम आपको आज बताएंगे कि नॉइज़ ख़त्म कैसे करना है। वीडियो में दोस्तों अंत तक बने रहें। ये शक्ति का डोल स्टार्टर है। अगर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करके साथ दें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चलो ये हमने डोल स्टार्टर खोल लिया दोस्तों। अब इसका जो कंट्रैक्टर है इसको बाहर निकालेंगे। कॉन्टैक्टर, ओवरलोड रिले सब बाहर निकालेंगे। इसको फटाफट कर लेते हैं। और ये दोस्तों पीछे मैग्नेट जहाँ पे कॉइल लगा होता है वो वाला भाग है। यहाँ पे कार्बन आ जाने से मतलब कि नॉइस होती है, कंटैक्ट प्रॉपरली हो नहीं पाता, इसलिए आवाज़ करने लगता है। दिखाते हैं अभी आपको। ये देखिए कार्बन आप देख सकते हो। इसी कार्बन की वजह से मैग्नेट का वायर खोल लेते हैं। ये देखिए पूरा कार्बन आया हुआ है। इसी कार्बन की वजह से आवाज़ आता है। अब आपको कार्बन साफ़ करने के लिए मेरे पास स्प्रे है जिसका नाम है एम क्लीन। अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, आप वहाँ से परचेज कर सकते हो। है देखिए एम क्लीन है ये। इससे साफ़ कर लेते हैं इसको। देखिए कितना मोटा है, कितना मतलब कि ज़्यादा कार्बन आया हुआ है। इसको अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। अब कॉइल की बारी है, इसको भी अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। और ये हमने फाइनली साफ़ कर दिया। अब इसको असेंबल कर लेते हैं, फिर आपको चला के भी दिखाएंगे कि सही में कार्बन साफ़ करने से सही होता है कि नहीं होता है। इसको फिट कर लेते हैं। सही है, वर्किंग सही कर रहा है। ये ऐसे था मेरे ख्याल से, हाँ ऐसे ही था, ठीक है।
अब स्क्रू लगा दिया जाए। और ये हो गया। लंबे समय तक दोस्तों चलने की वजह से ऐसा होता है। और ये कोयल की तार लगा लेते हैं। एक दोस्तों डायरेक्ट फेस में लगता है और एक जो होती है NC NO से होते हुए आके कोयल में लगती है। इसकी जो कॉइल होती है 415 वोल्ट पे काम करती है, मतलब कि 2 फेस पे काम करती है। इसको यहाँ लगाना है। जोन सी वायर नीचे NC पॉइंट से आ रही है और ये वाले वायर को डायरेक्ट फेस में लगाना है। इसका सर्किट कंप्लीट हो गया है। एक बार चेक कर लेते हैं सारा कुछ सही है। अब इसको बॉक्स में फिट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपके किसी भी कंडक्टर में नॉइस आ रहा है, कोई भी कंपनी का कंडक्टर हो, उसका मैग्नेट निकाल के उसका कॉइल निकाल के उसके अंदर स्प्रिंग जो होती है वो निकाल के बढ़िया से, उसके बाद उसको साफ़ कर लें। डीजल से भी साफ़ कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं एम क्लीन से ही साफ़ करना है। बट एम क्लीन से दोस्तों अच्छे से साफ़ हो जाता है ना, जल्दी साफ़ हो जाता है, कहने का मतलब। सब टर्मिनल में एक बार मार दिया जाए, कंटैक्ट सही हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा। चलो अब ये स्टार्ट वाला बटन लगा दिया जाए। अब आपको दोस्तों चला के दिखाते हैं। चलते हैं वहाँ पे लेके दूसरे टेबल पे जहाँ पे 3 फेस कनेक्शन है। ये आगे हम एक कनेक्शन कर दिया हमने और आपको चला के दिखाते हैं। अब कोई नॉइस नहीं है, ये यहाँ पे लगाया है हमने, देखो सेम स्टार्टर। ये देखिए दोस्तों आवाज़ ख़त्म हो गया है, सिर्फ कार्बन साफ़ करने से बस। तेज़ आवाज़ कर रहा था दोस्तों, सिर्फ कार्बन साफ़ करने से, बैक प्लेट खोल के कार्बन साफ़ किया तो एकदम ओके है। आप इसी तरह आप कोई भी कंडक्टर का अपना साफ़ कर सकते हैं दोस्तों, पीछे साफ़ करके, मतलब कि इसका जो आवाज़ है, नॉइस है, वो ख़त्म कर सकते हैं इसका साफ़ करके। वीडियो में देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।